इंडिया में 24 ट्रेनों को 1 दिसंबर से लेकर 3 मार्च तक रद्द किया जाने वाला है। सबसे ज्यादा परेशानी उन लोगों को होगी जो बिहार, दिल्ली, आसाम, कोलकाता, झारखंड और पंजाब वाले रूट पे ट्रैवल करेंगे। ट्रेनों को रद्द करने का कारण ये है कि रेलवे को अपना बड़ा मेंटेनेंस का काम करना है, जैसे ट्रैक रिपेयरिंग, ब्रिज चेकिंग और सिग्नल अपग्रेडेशन, जिनमें से कुछ पॉपुलर ट्रेन है कामाख्या टू आनंद विहार एक्सप्रेस, मालदा टाउन टू न्यू दिल्ली एक्सप्रेस, कोलकाता टू झांसी एक्सप्रेस, प्रयागराज टू मुजफ्फरपुर एक्सप्रेस, अमृतसर टू पूर्णिया एक्सप्रेस। तो आप लोग सावधान रहें और ऐसे ही अपडेट के लिए हस्सू व्लॉग्स को फॉलो करें।